इनायतें हों आजम सितंबर सन दो हजार तेईस चौदह सफरल मुजफ्फर चौदह सौ पैंतालीस से नहीं जी रसुलकरम साम के फजाइल में से एक फजीलत यह है कि आप सल्हुस ने इशाद फरमाया तुम जहाँ भी हो मुझ पर दरूद पढ़ो कि तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुंचता है क्या मालूम हुआ कि जब कोई दुरूद पढ़ने वाला हुजूर हजूर सलाम पर सदक़े दिल से दुरुद शरीफ़ पढ़ता है तो अल्लाह ताला ने अव्वल तो फ़रिश्ते मुकर कर रखे हैं कि जो फ़रिश्ते नबी अक्रम सल्ह वसलम की बारगाह में दरूद पढ़ने वाले का दरूद भी पहुंचाते हैं और शरीफ पढ़ने वाले के नाम के साथ उसके वालद का नाम भी पहुँचाते हैं कि यार रसोल्ला फलाँ बिन फ़लाँ ने आप पर दरूद भेजा है और यूँ सलाम की बारगाह में जब दुरूद पढ़ने वाले का नाम मावल्दीत पहुँचता है तो गोया अलैहि हज़ू सलातम जब दुरूद पढ़ने वाले का दुरूद भी समात फरमाएँ उसका नाम भी लिया जाए तो यकीनन हुजूर की तवज्जो हो और जब हुजूर की तवज्जो हो जाए तो यकीन जानिए कि जिसकी नज़र जिसकी तवज्जो, जिस पर हजूर सलाम की नज़र और तोज् पड़ जाए अगर उसका कामिल यकीन हो तो अल्लाह की राहमत से उसका बेड़ा ही पार हो जाए तो इसलिए हजूर सलाम पर दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए जहाँ भी हों झूम झूम कर हज़ुर सलाम पर दुरूद शरीफ पढ़ने की आदत डालें ज़रूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र इनायत नसीब होगी सल्लु सल्लूल हबीब सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अला अलैहि व सल्ल वसल्लम अली हजवेरी रहमत ला, ला ही ही जो पाँचवीं सदी के बुज़ुर्ग हैं यानी उन्हें दुनिया से गुजरे हुए नौ सौ से जायद अरसा साल यानी नौ सौ साल से ज़्यादा अरसा आपको गुज़र चुके और इस बार आपका नौ सौ अस्सीवा यानी बीस कम एक हज़ार ये आपका उर्स इस साल मनाया जाएगा और आप रहमत ला तज़नी अफ़ग़ानिस्तान के मोहल्ले एक शहर हजवेर में आप पैदा हुए जिसकी वजह से आप हजवेरी कहलाए आप रहा तम दीन हासिल करने के लिए मुख्तलफ़ मुल्कों का सफ़र किया शाम इराक़ लबनान तुर्किस्तान तुर्कमानिस्तान इस तरह कई ममालिक का सफ़र करते करते आपके बारे में आता है कि आप छोटी उम्र से ही दीन का इलम हासिल करने लगे थे और महमूद गज़नवी जो मुसलमानों का एक बड़ा बादशाह गुज़रा है उसके उम्र के आखिरी साल रिवायतों में आता है कि यानी मनकूल करने वाले नकल करते हैं कि महमूद गजनवी की मौजूदगी में आप रे ने एक अजीम शान मुनाजरा भी किया जो आप रहा ताल की इल्मी हैसियत के ऊपर दलालत करता है और महमूद गजनवी जब एक मरतबा एक मदरसे में दौरे के लिए तशरीफ़ लाए तो तमाम तलबा उनकी तरफ मतव हुए और ये इतने मुनहमिक थे अपना दीन का इल्म पढ़ने में कि ये एहसास ना हुआ कि वक्त का बहुत बड़ा सुल्तान बादशाह आया है फिर जब उसद ने तोजह दिलाई और ये खड़े होकर महमूद गजनवी के सामने पेश हुए तो महमूद ग़नबी र्ल ने यह कहा कि इस बच्चे में अज़ीम फ़तानत और ज़हानत नज़र आती है ये अपने वक्त का बहुत बड़ा वली बनेगा और फिर दुनिया ने देखा कि दाता अली हजवेरी रमतल तै दुनिया के अंदर कितने बड़े वली बनकर उभरे आज तक जो है वो दुनिया उनके मज़ार पर उनका उर्स मनाने के लिए हाज़िर होती है और चौंतीस साल की उम्र में आपके जो शेख थे मोहम्मद बिन हसन खुतानी खुतली इनके हुक पर इनके जो शेख थे इन्होंने कहा कि आप लाहौर जाइए और वहाँ जाकर दीन का काम कीजिए दीन की खिदमत कीजिए और ये अपने शेख के हुक्म पर फिर वहाँ से चले और हज़ारों किलोमीटर तय करते हुए मुश्किल रास्ता पहाड़ी रास्ता तय करके आप अफ़ग़ानिस्तान से फिर लाहौर तशरीफ़ लाए और किताबों में लिखा है कि आप जब लाहौर तशरीफ़ लाए वहाँ तीस साल आपने गुजारे और यूँ आप रहमत ल्ल तल ने पूरे बर्रे सग़ीर के अंदर ख़ास तौर पर इनकलाब बरपा कर दिया और लोगों को खूब दीन की तरफ़ माइल किया खूब दीन की तालीम आम की लोगों को दीन सिखाया कि जिसकी वजह से आज तक दुनिया आपको दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमत ल्ल तल के नाम से याद करती है आपके बारे में आता है कि आप जब तशरीफ़ लाए जिस मोहल्ले में जिस जगह आप तशरीफ़ फरमा रहते थे उस जगह पर आपने एक छोटी सी मस्जिद बनाई और उस मस्जिद के अंदर आप रहमत ल्ल तीन का इल्म सिखाया करते थे वक्त के बड़े बड़े उलमा आपके पास हाज़िर होना शुरू हुए जो आपने मस्जिद बनाई उस मस्जिद की समत कबला में कुछ लोगों को तजस्स था कि शायद ये कबिला की समत दुरुस्त नहीं है किताबों में लिखा है कि आप रहमतल्ल त एक बार सारे को दावत दी और जब नमाज अदा कर ली उसके बाद चूंकि आप सुन चुके थे कि लोग काबे की सिमत में मुतरद हैं वो कहते हैं कि शायद ये तबले की समत दुरुस्त नहीं रखी गई तो आप रहा तैयार ने तमामा को इकट्ठा करने के बाद खड़े होकर कहा कि सामने देखो कि तुम्हें क्या दिखाई देता है किताबों में लिखा है कि आपकी ये करामत थी कि अल्लाह के हुक्म से तमाम हिजाबात जो उस मस्जिद और क़बे के दरम्या थे दूर हो गए और देखने वालों ने देखा कि वो अपनी आँखों से सामने काबतुल्ला को देख रहे थे उन्हें काबतुल्ला नजर आ रहा था उन्हें फिर यकीन हो गया है कि ये समत जो मस्जिद की कबले की समत रखी गई है ये बिल्कुल दुरुस्त है आप रहमतल्लि ऐसे बुजुर्ग हैं कि जो कसरकर बुज़ुर्गों में से हैं आपके बारे में आता है कि आप रहा तशरी फरवा थे कि एक औरत दूध लेकर जा रही थी और वहाँ एक जादूगर था जिसका नाम था राय राजू और वो अपने जादू के ज़ोर से लोगों को इस तरह से उसने महबूद कर रखा था कि वो उन लोगों से अपनी मर्ज़ी से नजराना मंगवाता और ख़ास तौर पर जो दूध उसे पेश ना करता अपने जानवर का तो वो ऐसा जादू करता कि जानवर के थनों से दूध की बजाय खून उतरने लगता और जब वो औरत ये दूध लेकर जाने लगी तो आप रहा तार के मुसाहिबीन में से किसी ने कहा और आपको बताया कि ऐसा ऐसा मामला है तो आपने उस औरत को तलब किया और उससे कहा कि ये दूध आप हमारे मुसाहिबीन की नज़र कीजिए आपके जानवर और ज़्यादा दूध देने लगेंगे वो कहने लगी ऐसा नहीं है हमारे यहाँ ये एक जादूगर है जो जादू के ज़ोर से हमारे जानवरों के दूध को खून में तब्दील कर देता है अगर आप इस चीज़ की ज़मानत दें कि मेरे जानवरों को कुछ नहीं होगा तो ये दूध मैं आपकी नज़र करती हूँ आप रहा तैयने ने लिया और उस औरत से कहा कि जाओ और जाओ तुम देखो तुम्हारे जानवर कितना दूध देते हैं वो औरत जाती है जब जानवरों का दूध दोहा जाता है कि तबोल लिखा है कि दुगने से भी दुगना दूध उसके जानवर जो है वो दूध देते हैं और जब ये बात उस राय राजू को पता चलती है तो उसे गुस्सा लगता है और वो जो है आपकी बारगाह में आता है और कहता है कि तुम कौन होते हो मेरे नजराने रोकने वाले तो आप रहा फरमाते हैं कि तुम बाज आते हो अपने जादू से या नहीं वो कहता है कि देखो मैं तुम्हें शोबदा दिखाता हूँ और वो जादू के ज़ोर से हवा में उड़ने लगता है किताबों में आता है कि जब वो हवा के ज़ोर हवा पर उड़ उठता है उड़ता है हवा में बुलंद होता है तो आप रहा तल अपनी जूते जिन्हें खिणाऊ कहते हैं उन्हें खेड़ी जिसको हम कहते हैं उन्हें कहते हैं उन्हें इशा करते हैं और वो खेड़ी आपके जूते हवा में जाते हैं उसके सर पर तड़ पड़ते हुए मारते हुए उसे नीचे लाती है और जब वो जूते उसे मारते हुए नीचे लाते हैं और वो तायब होकर आपके कदमों में गिरता है और वो कहता है कि मैं मान गया आप अल्लाह के सच्चे वली हैं और वो काफिर फिर कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता है और किताबों में लिखा है कि आप रहमत लाल उसे शेख हिंदी का लक़बता करते हैं और शेख हिंदी की औलाद आज भी दीन की खिदमत आम कर रही है तो आप देखिए कि अल्लाह के अलिया को अल्लाह कितना रुतबा अता फरमाया होता है कि वो दीन की खातिर कैसी कैसी सहूबतें भी बर्दाश्त करते हैं और फिर अल्लाह ताली उनके हाथों से कैसी करामत ज़ाहिर करता है कि लोग उनकी वो कराम देख कर इस बात का यकीन करते हैं कि ये वाकई अल्लाह के सच्चे बंदे हैं और अल्लाह के सच्चे नेक परहेजगार अलियाँ हैं जिनकी बरकत से अल्लाह रबालम दीन की खदमत को आम करता है आप रहा तला के बारे में आता है आप रहा तब बर में दीन का इल्म आम कर रहे थे और इस तरह आपकी फ़ैज़ान नज़र आम थी हती कि आप देखिए कि फिर उसके बाद से जब ये शेख हिंदी ये वाला वाक़ हुआ तो उसके बाद से इतना मशहूर हुआ यह वाक़ इतनी करामत आपकी ये मशहूर हुई आज भी आपका जब उर्स मनाया जाता है तो आपके उर्स के मौके पर पूरे लाहौर से जितना दूध होता है वह सब आपके मज़ार पर नज़र किया जाता है और लोग अक़दतान वहाँ जाकर ये दूध जो पेश करते हैं नजराने के तौर पर और गरबा फ़करा में जो है वो दूध तकसीम किया जाता है इतना दूध होता है कि लोग जो है वो पी पी कर थक जाते हैं लेकिन दूध ख़त्म नहीं होता आप देखिए कि अल्लाह ने कैसे अपने वलियों को ये मकाम अता किया है कि आज भी उनकी शान यूँ ज़ाहिर फरमाता है इतनी महंगाई के दौर में भी इस दौर में भी लेकिन आप देखिए कि उस दिन दूध की कोई कमी कमी नहीं होती कोई भी मान तकरीबन अक्सर लोग बहुत सारे लोग यानी कि अपने घरों पर अपनी दुकानों पर दूध नहीं रखते बल्कि वो उस दिन उनके उर्स के मौके पर वो दूध वहाँ भेजते हैं और वहाँ नज़र किया जाता है फ़करा गुरबा मसाकिन की के लिए लंगर किया जाता है और वहाँ दूध का इस तरह आम लंगर होता है तो आप रहा ताली की ये शान इससे हमें क्या पता चलता है आपकी सीरत से कि एक तो आप रहाम त ने किस तरह दीन की खिदमत के लिए सफ़र किया और दीन का इलम हासिल करने के लिए मुल्क दर मुल्क गए और फिर मुल्कों मुल्कों जाने के बाद आपने फिर आप अपने शेख के हुकम पर जब आप बर सग़ी लाहौर में हाज़िर हुए और वहाँ आप रहा तीन की खिदमत की और वहाँ लोग आपके पास अक़ीदत मनाते गए और यूँ आपका हल्का अहबाब बढ़ता गया इससे हमें पता चलता है कि अल्लाह रबालमीन ने अपने अलिया को अपने दीन की खिदमत के लिए चुन लिया है और अल्लाह के नेक बंदे दीन की खिदमत इस तरह करते हैं कि जब जब दीन इस्लाम पर वक्त आता है जब जब दीन इस्लाम के ऊपर वक्त पड़ता है तो अल्लाह का कोई ना कोई वली कामिल कोई सूफ़ी बासफ़ा ऐसा उठ खड़ा होता है कि फिर वो काफिरों की हर साजिश को ख़त्म कर देता है इसलिए कुरान करीम अल्लाह रब्बुल रबालीमी ने क्या इरशाद फरमाया फ़माया युरीदनातफ़ी नूर अल्लाह ये काफ़िर ये चाहते हैं कि अल्लाह का नूर बुझा दे लेकिन ऐसा नहीं होगा वल्लाहु मतम ही अल्लाह अपने नूर को पूरा करके रहेगा वलौ करी काफिरून काफिरों को कितना ही बुरा लगे और ने इसकी तफसीर में लिखा है के दीन की खिदमत दीन की तालीम, दीन आम होना दीन की इशात दीन का बढ़ना ये मुबारक अमर है ये हमेशा बाकी रहेगा हर दौर में अल्लाह ने ऐसे अलिया भेजे कि गैर मुस्लिम जो जितना चाहते कि दीन को दबाएँ दीन को रोकें दीन को दबा कर ख़त्म कर दें लेकिन अल्लाह ले रबालमीन ने इस दीन में उतना ही इजाफा फरमाया है अब देखिए कि आज के दौर के अंदर कितनी मैन पावर साथ टेक्नोलॉजी कितने जदीद जरा इस्तेमाल किए जा रहे हैं दीन इस्लाम को मिटाने के लिए लेकिन किसी ने खूब लिखा है मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आधा तेरे ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा तू घटाए से किसी के ना घटा है ना घटे जब बढ़ाए तुझे अल्लाह तेरा वही धूम है उनकी माशा मिट गए आप मिटाने वाले तो अल्लाह ने दीन इस्लाम को इतना उरूजता फ़रमाया है कि आप देखिए कि आज और माहरी का ये तबसरा है कि आज से 20-30 साल के बाद पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा माना जाने वाला जो मजहब होगा वो दीन इस्लाम होगा यानी आज दूसरे नंबर पर है और अब मुसलमान यानी काफिर तेज़ी से मुसलमान हो रहे हैं काफ़िर तेज़ी से इस्लाम कबूल कर रहे हैं तो ये दीन इस्लाम की हकानियत है कि कितना इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जाती है और जब इतना कुछ किया जाता है तो शायर ने किसी ने ख़ूब कहा नूर ख़ुदा है कुफ़र की हरकत पर ख़ंदा जन फूकों से ये चराग बुझाया ना जाएगा इस दीन इस्लाम को जो जितना मिटाने की कोशिश करता है जितना दबाने की कोशिश करता है अल्लाह ताला इसे उतना ही बढ़ाता है और एक गैर मुस्लिम का तबसरा है वो कहता है कि हमने बड़ी कोशिशें की बड़ी मेहनतें की हमने लाखों मुसलमानों को शहीद किया करवाया सल्तनतें मिटाई तख्त उल्टे ताज उछाले खून की नदियाँ बहाँ मगर इस्लामी तहजीब और सकाफत इस्लामी फ़िक्र ये दुनिया से नहीं ख़त्म कर पाए ये हम दुनिया से कम नहीं कर पाए और जब भी हम इसकी कोशिश करते हैं तो अल्लाह ताला ऐसे किसी अल्लाह अपने बंदे को ज़ाहिर कर देता है कि जो दीन का नक्शा ही पलट कर रख देता है जो ऐसी कोशिशें करता है कि दीन नई सूरत में निकल कर सामने आता है और ऐसा छाता है कि देखने वाले दंग रह जाते हैं कि यह भी दीन इस्लाम की सूरत है ये भी दीन इस्लाम है ये भी इस्लामी दौर है ये भी इस्लामी सकाफत है और यूँ वो जान जाते

मज़हब के ऊपर किस तरह की कद गन लगाए जा रहे थे उस वक्त अल्लाह रबूल आलमी ने फाजिल बरेलवी इमाम अहमद रजा खान रोल को भेजा और अब इस दौर में आप देखिए कि ये सदियों का जो एक अलिया का काम हो रहा है सदियों से जो अलिया दीन का काम करते चले आ रहे हैं और जब इस दौर के अंदर जब फैशन की अलगार मुसलमानों के दिलों से यानी जब इनको फार नहीं है चाहा कि हमने इनको मार कर तो देख लिया इनके ख़त्म होने वाले नहीं और फिर इन्होंने ये चाल चली गोया कि जिसको डॉक्टर इकबाल ने यूँ रखा लिखा कि ये फ़ाका कश के मौत से डरता नहीं ज़रा रूह है मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो इसके दिल से इश्के रसूल निकाल दो इसके दिल से ईमान की मोहब्बत निकाल दो और इन्हें खोखला करके छोड़ दो और ये काम के नहीं बस नाम के मुसलमान रह जाएँ और आज यही है आज मुसलमान जो है वो नाम का मुसलमान रह गया है आज मुसलमान के अंदर ईमान की हरारत तो मौजूद है लेकिन जो उसके अमल से ज़ाहिर होना चाहिए किरदार से गुफ्तार से दिखना चाहिए वो नज़र नहीं आता और मुसलमान को आज कुफ़ार ने अंग्रेज़ ने किस तरह इसे जदीद जराए के ज़रिए फैशन के नाम पर फिल्म ड्रामे दिखा दिखा कर गुलाहों की अलगार आम करके बेमली की तरफ़ धकेल दिया दीन से ऐसा दूर किया है कि ये मस्जिद से दूर है ये दीन की मोहब्बत से दूर है दीन के इल्म से दूर है मस्जिदें वीरान करता जा रहा है बदमजहबीत और लादीनीत आम होती जा रही है मौसीकी और शराब के जरिए मुसलमान को गुनाह का रसिया कर दिया है और और जैसे मैंने दाता गंज बखश्ली हजवेरी रहमत ला तली का जिक्र किया उनके मतलब आखिरी रिवायत ये एक करामत सुनिए इनके बारे में आता है कि एक शख्स जिसका नाम था फ़ारूक़ वो लंदन में मुसलमान हुआ और मुसलमान होकर जब वो पाकिस्तान आया और उसने गुज़रते हुए इनके मज़ार के करीब से ख्वाहिश जाहिर की कि मुझे यहाँ ले जाया जाए उनकी मज़ार पर जब हाज़िर हुए मज़ार पर हाज़िर होकर उन्हें एक बुज़ुर्ग से मुलाकात कराई गई वैसे उन्हें बुज़ुर्ग दिखाई दिए उन्होंने इनकी ख़दमत में हाज़िर होकर पूछा कि कोई सवाल आप करना चाहते हैं तो इस शख्स ने फारूक इसका नाम था फ़ारूक अहमद लेनार्ड आज भी इसकी ख़बर जो है वो दाता गंजब्श्श्शली हजवेरी रहमत के ताता मजार के करीब इसकी ख़बर मौजूद है उस पर बाकायदा नाम लिखा हुआ है इस शख्स ने जो है उस शख्स उस बुज़ुर्ग से कहा कि एक सवाल जब से मैं मुसलमान हुआ हूँ मेरे उस सवाल का अब तक मुझे जवाब नहीं मिला कि जब से मैं मुसलमान हुआ हूँ मैं कुरान का मुताल कर रहा हूँ और कुरान का मताल करते करते मुझे वो मकाम कि जहाँ पर मलका अबलीस का जो तख़्त था वो हज़रत सलाम के एक दरबारी जिनका नाम आसफ़ बिन बरख़िया था वो कैसे एक लम्हे के अंदर कई लाख मील यानी कई दिनों का महीनों का फासला था इतने सारे फासले से वो इतना बड़ा तख्त वो कैसे पलक झपकते में सुलेमान अलैहि सलाम के दरबार में कैसे आ गया था मुझे इसका सवाल का जवाब नहीं मिलता जब से मुसलमान हुआ हूँ तो वो बुज़ुर्ग जो जिनके पास ये हाज़िर थे उन बुज़ुर्ग ने कहा और कोई सवाल उसने कहा और कोई सवाल नहीं बस यही सवाल इतने में एक चाय का प्याला चाय का कप पेश किया गया चाय का कप जिसे इसके हाथ में थमाया और इसने इससे वो बुजुर्ग देते हुए कहने लगे कि बस इतना ही था ऐसे था जो तुम कह रहे हो कि कैसे आया था मलका बिल्की इसका तख्त वो ऐसे आया था ये कहते हुए वो प्याला वो कप उसके हाथ में थमाया उसने जब जैसे ही चाय पीने के लिए उस कप की तरफ तवज्जो की वहीं बेहोश हो गया बेहोश होने के बाद जब उसे होश आया कुछ देर के बाद तो फिर वो कहता है कि उससे पूछा गया क्यों बेहोश हो गए कहने लगे मुझे मेरे सवाल का जवाब मिल गया पूछने वालों ने पूछा कैसे मिल गया कहने लगे ऐसे मिल गया कि जो कप मैं इंग्लैंड में इंग्लिस्तान में लंदन में जिस कप में मैं घर में चाय पिया करता था वो कप इस बुज़ुर्ग ने मेरे आज हाथ में थमा मुझे चाय पेश की है मुझे पता चल गया कि अल्लाह ताला के अलिया को अल्लाह ताला ने ये ताक़त फ़रमाई है तो आप देखिए कि उसी वक्त से वो वहाँ पर वो उस जगह पर मुक़ीम हो गया वहीं उसकी खबर बनी और आज भी जो लोग जानते हैं वहाँ जाकर उसकी ख़बर पर जाकर हाज़िरी देते हैं तो ये है अल्लाह के अलिया का फैज़ान कि जो अल्लाह ताली अपने नेक बंदों के ज़रिए आम करता है और कुरान करीम के वो हक सामने लाता है कि जिनके ऊपर जिनके लोगों की आंखों पर पर्दे पड़े, पड़े हुए होते हैं और अल्लाह इन वलियों के ज़रिए ज़ाहिर फ़रमाता है तो हमें ये तालीम है हमें यह दर्श है आज के इस बयान में कि हम भी अलिया से अपनी अक़ीदत बढ़ाएँ और इनसे फ़ैज़ हासिल करने के लिए इनके मज़ारात की हाज़िरी ख़ासतौर तो पर इनकी तलीमत पर अमल कि जो इनकी तलीमत हैं तालीमा क्या हैं दीन का इल्म दीन का इल्म हासिल करें और दीन की तबलीग करें दीन की इशात करें उसके लिए हम जो कोशिशें कर सकें हम करें अपने ज़रिए अपनी औलाद के ज़रिए अपने पड़ोसियों के ज़रिए अपने घरवालों के ज़रिए जो मुमकिन हो सके दीन की खिदमत में हम अपनी कोशिशें सर्व करें तो अल्लाह ते भी दी के परमल की तोफ़ी भी देगा और अल्लाह ताली हमें भी दीन की हक़ीक तस्वीर लिखा देगा और जब हमें दीन हक़ीक मानों में नजर आएगा तो हमारा बातिन भी सुधरा होगा और अल्ल्ला हमें दुनिया के अंदर भी और आखिरत के अंदर भी सुरखुरी याताफ़ा